आप भी मेरी तरह क्रेज़ी फैंस हो कमेंट में ज़रूर बताना। और आज मैं अपने वीडियो में लाई हूँ फैब्रिक आर्कलिक कलर कि मैं लिटरली बाहर जा रही थी तो मुझे मिल गया था और मुझे बहुत बढ़िया लगा। और ये इतना अच्छा है, मेरे भाई ने बताया कि बहुत अच्छा है। ये सिर्फ 90 रुपीज़ का है, ये सिर्फ 90 रुपीज़ का है। इसमें 6 शेड है, वो भी अल्ट्रा। और मैं इसे ओपन करके दिखाती हूँ आप सबको। इसमें ब्लू कलर है, ये ब्लू नहीं है, अर्टमेलिक ब्लू है। और ये ब्लैक है, ये वाइट है, ये क्रिसॉन है, क्रिसॉन पेंट है आर्कलिक, ये स्नैप ग्रीन है और ये येलो है। आप कमेंट डाउन करके मुझे ज़रूर बताना कि किसके साथ क्यों हुआ है कि आप ग्रीन कलर यूज़ करते हो। ग्रीन कलर यूज़ करते थोड़ा लाइट येलो में डाल के थोड़ा लाइट बनाने के लिए, और वो ग्रीन बन जाता है। मुझे कमेंट डाउन करके ज़रूर बताना, मेरे साथ ऐसा बहुत हुआ है। बाय। और चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना।